In this English class of standard 9, today we are going to learn a new chapter named The Fun They Had. Understanding? Yes, sir. Okay, so as you all are Hindi speaking guys. Yes, sir. So I will read, first of all I will read in English and after that I will translate it in Hindi gradually. So you must follow it. The fun they had, the story, the fun they had involved three characters. First one is Margi and second one is Tommy. Margi is only 11 years old girl and Tommy is only 13 years old boy. The system of education of Margi is quite virtual, that is online system. But one day it happens that the brother, elder brother of Margi, that is Tommy, got a book at the terrace of his house, and that book was regarding the school system of old age. The book had a story regarding the school system of old age. That book had clear picture about the teachers, stationaries, processes of education, that means how to impart knowledge among children, among students of different age group. So it was Tom who first studied that very book very minutely and observed that the present prevailing system, that is online system, is really quite different to that of the past education system. And he was contemplating over the subject. At the meantime, Margi comes and took out the book from that very elder brother, Tommy. And when she came to read the line that old education system was quite different to that of the present online system, then she started feeling it hard to believe on that very essence. And she starts arguing with her elder brother, Tommy, regarding the education system. Then it was Tommy who made her understand about exact situation of previous education system and present education system. He convinced Margi, first of all, must read this book twice, thrice, so that you can understand the past education system, the resources and the processes involved therein. As per instruction of her elder brother, Tommy, Margi starts reading and shares the ideas with her mother, that is Mrs. John. And ultimately they come to the conclusion that the present online system of education, what Margi was availing, was really quite different to that of the previous education system. अब हिंदी में इसे समझेंगे. ये जो कहानी है फन दे हैड में तीन पात्र हैं, मार्गी, टॉमी और उनकी माँ मिसेस जॉन. मार्गी को एक दिन एक पुस्तक अपने भाई के हाथ से मिल जाती है जो काफी पुरानी पुस्तक है और उस पुस्तक में पुरानी शिक्षण व्यवस्था की वर्णन है
स्कूल सिस्टम की वर्णन है, स्कूल प्रक्रिया की वर्णन है, स्कूल संसाधनों की वर्णन है, जो वर्तमान के ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम से, शैक्षणिक व्यवस्था से बिल्कुल भिन्न है। और वह यह बिलीव नहीं कर सकती है, वह बिलीव नहीं कर पा रही है कि कभी मानव रूपी शिक्षक भी रहे होंगे, क्योंकि वो जब से शिक्षा शिक्षण क्षेत्र में आई है तब से उसे रोबोटिक टीचर से संपर्क हुआ है। उसके घर में ही उसकी स्कूल है, उसकी विद्यालय है, उसकी पाठशाला है, शिक्षा की सारी पुस्तकें, सारी संसाधनें उसके वो कंप्यूटर सिस्टम पे उपलब्ध है और वो उससे लाभ उठाती है। तो उसे कई एक वर्षों से लाभ उठा हो रही होती है वो, हालांकि 2 वर्ष का डिफरेंस है उसके टॉमी के एज ग्रुप एज में और मार्गी के एज ग्रुप में, लेकिन मार्गी कभी भी ये नहीं सोच पाई थी कि कभी शिक्षक भी गुरु रहे होंगे, शिक्षक रहे होंगे, और वो मानो हम लोगों की तरह ही मानो रहे होंगे, जो हमें जो शिक्षण का कार्य करते रहे होंगे और इंट्रैक्शन करते होंगे, बोलकर पढ़ाते होंगे, जहां गलती होगी वहां सुधारते होंगे, सुनिश्चित समय पे पढ़ाते होंगे, जो कमी रहती होगी उसे तत्क्षण पूरा करते रहे होंगे, ये बात उसके समझ में नहीं आ पाती है क्योंकि उसने कभी मानव रूपी शिक्षक से मुलाकात नहीं की थी, सिर्फ इस बात को वह पुस्तक में पढ़ी थी। तो ये बात उसे समझने के लिए उसे माँ से सहारा लेने की आवश्यकता होती है। तो माँ समझाती है, तुम्हारे दादाजी के दादाजी के समय में ऐसी व्यवस्था थी कि शिक्षक का काम मानव करते थे और मानव रूपी जो शिक्षक होते थे वो बात करके पढ़ाते थे, अनोन्य प्रक्रियाएं होती थी, सभी छात्रगण उनके यहाँ जाते थे, एक साथ बैठकर एक ही विषय पर अध्ययन करते थे और सब एक ही क्वेश्चन को हल करते थे, तो नए नए नजरिए से सब हल करते थे और सब एक दूसरे की सहायता लेते थे और सहायता करते भी थे, पारस्परिक सहयोग की भावना होती थी, टीम वर्क होती थी। और जब ये जो अभी ऑनलाइन प्रचलन है इसमें रोबोटिक टीचर होते हैं, मैकेनिकल टीचर होते हैं, जो एक सुनिश्चित समय दे देते हैं कि आज आपकी क्लास 9 बजे होगी तो आपको 9 बजे बैठना है, और ऑनलाइन पढ़ाते हैं और पढ़ाने के बाद होमवर्क दे देते हैं। इससे लाभ यही होता है कि बहुत ज्यादा विद्यार्थी की जो संख्या है वो रिटर्न वर्क कर पाते हैं और विषय को संपादित कर पाने में उन्हें कम समय लगती है। लेकिन जो पहले की व्यवस्था थी वो दिखाते हैं कि वो मानव रूपी शिक्षक, जो मानव शिक्षक का काम करते थे, वो बच्चों की आवश्यकताओं के अनुसार, उनके एज ग्रुप के अनुसार उनकी आवश्यकता की पूर्ति तत्क्षण किया करते थे, संतोषपूर्ण ढंग से किया करते थे। तो जब माँ उसे समझाती है और बड़े भाई टॉमी समझाते हैं तो मार्गी को यह बात समझ में आ जाती है और उसे आश्चर्य होता है कि सच में वो दुनिया बहुत ही अच्छी रही होगी जिसमें मानव रूपी शिक्षक थे और वो बच्चों की उम्र के हिसाब से होमवर्क दिया करते थे, सवाल दिया करते थे, और अंत में उसे और जो सीखने की प्रवृत्ति थी उसे वह प्रश्नोत्तरी विधि से सीखता है, सीखना प्रारंभ करती है मार्गी, और टॉमी भी उसे प्रश्नोत्तरी विधि शिक्षा सीखना प्रारंभ कर देता है। तो ये जो बातें हम देखते हैं कि इस कहानी में कि आने वाले भविष्य में हमारी शिक्षण व्यवस्था कैसी होगी, इस बात पर इस कहानी में प्रकाश डाला गया है। इसे हम एक चित्र के रूप में, एक डायग्राम के रूप में समझते हैं और फिर इसकी प्रश्नोत्तरी विधि से हम आगे के विषय को समझेंगे। तो आइए एक डायग्राम हम लोग देखते हैं। दिस इज अ डायग्राम शोइंग स्कूल ऑफ द फ्यूचर। इट इज अ 4 डायमेंशन व्हाट यू कैन ऑब्जर्व थ्रू इट्स लेबलिंग। फर्स्ट वन इज रोबोटिक टीचर, जो कंप्यूटर एक आने वाले भविष्य में बताया गया है कि एक कंप्यूटर होगा हर घर घर में और उसमें दुनिया की सारी पुस्तकें अपलोडेड होंगे और एक रोबोटिक टीचर होगा उसके अंदर, जिसके पढ़ाई के लिए माता पिता को ये पेटीएम के थ्रू पेमेंट करना होगा, और जैसे अभी वो स्कूल में जाके मैनुअली फी जमा करते थे, अब आने वाले दिन में इसमें दिखाया गया है कि उन्हें पेटीएम के थ्रू पेमेंट करना होगा, लोगों के पास समय नहीं रह जाएगी,
सभी लोग अपने अपने क्षेत्र में स्पेशलाइज होने लगेंगे हो जाएंगे। तो ये रोबोटिक टीचर पढ़ाएंगे सुनिश्चित समय पे, लेकिन उसके कुछ प्लस पॉइंट है, कुछ माइनस पॉइंट है, कुछ पॉजिटिव्स हैं, कुछ नेगेटिव्स हैं, उस पर भी इस पे प्रकाश डाला गया है। हमें उन तत्वों को समझने की आवश्यकता है। तो ये रोबोटिक टीचर उम्र के हिसाब से, क्लास के हिसाब से वो ये मटेरियल सप्लाई करते हैं, क्योंकि उम्र का जो सिलेक्शन है वो आपको खुद करना होगा, क्योंकि आपकी खुद आवश्यकता है आप किस क्लास में एडमिशन लेंगे इस सिस्टम के थ्रू। दूसरी बात है कि उसमें मूविंग टेक्स्ट होंगे, जैसे उसमें जो लिखे होंगे कोई मटेरियल उसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसे यहाँ लिखा हुआ है हाउ ओल्ड आर मार्गी एंड टॉमी, तो आपको ये यहाँ अगर नहीं जानी है, ये नहीं पढ़नी है और आपको पढ़ने की आवश्यकता है स्टोरी का नाम, तो आप द फन दे हैड पे जाने के लिए अपने कर्सर को आगे ले जाएंगे, अपने माउस को ऑपरेट करके इसको आप देख सकते हैं। तो ये सिस्टम उसमें होगी, जो कि अभी हम किताब होता है, किताब में क्या होता है, किताब में ऊपर नीचे तो होता नहीं है, वो फिक्स्ड होता है। हम अगर पढ़ते हैं पहली लाइन तो फिर दूसरी लाइन, फिर तीसरी लाइन, उंगली डाल के बच्चों को पढ़ना सिखाते हैं। तो ये मूविंग टेक्स्ट होगा इस एडुकेशन, ऑनलाइन एडुकेशन सिस्टम में। दूसरी बातें हैं कि लर्निंग थ्रू कंप्यूटर, और हर घर में कंप्यूटर से पढ़ाई होगी, ये इसमें दर्शाया गया है। तीसरा दिखाया गया वर्चुअल क्लासरूम, वर्चुअल क्लासरूम जैसे ये ब्लैक बोर्ड है तो उसमें वर्चुअल ब्लैक बोर्ड होगा जिसपे हम लिखते हैं ऐसे, तो वो लिखने का काम मशीन, ये जो होगा कलम उसका ई पेन, वो बहुत फास्ट लिखेगा, इस तरीके से वो लिखता जाएगा और आपको आवश्यकता के अनुसार उसमें लाभ उठाने की आवश्यकता होगी। आपके पास ज्यादा टीचर की फिजिकल प्रेजेंस नहीं होगी घर पे और आप इसका लाभ उठा पाएंगे, ऐसा इस चित्र में दिखाया गया है। ये लेसन वन में है, पार्ट नाइन, ये लेसन वन क्लास नाइन के बुक में, चैप्टर का नाम है द फन दे हैड। तो इस कहानी में लगता है मार्गी को और टॉमी को कि पहले के जो छात्र छात्रागण थे, जो मानव रूपी शिक्षक से पढ़ते थे, वो ज्यादा आनंदित होते थे, उनके हृदय में जो रोमांच होती थी, उनकी चेतनाओं का जो परिमार्जन होता था, वो रोबोटिक टीचर से तो नहीं हो पा रहा है। रोबोटिक टीचर से इन्फॉर्मेशन आ जाते हैं, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आ जाते हैं जो कि उनके परीक्षा में पास होने के लिए पर्याप्त होते हैं, लेकिन जीवन की बहुत सारी ऐसी बातें हैं जैसे व्यवहार करना, बड़ों के साथ कैसे व्यवहार करना है, छोटों के साथ कैसे बोलना है। जैसे हिंदी में बोलते हैं आप कहाँ जाते हैं, और छोटे को बोलते हैं तुम कहाँ जाते हो, और इंग्लिश में लिखते हैं वेयर डू यू गो, वेयर डू यू गो। तो ये जो सेंस है उसमें इम्फैटिक है, उसमें बोलने का टोन क्या होता है, दोनों इसी बातें को वेयर डू यू गो, वेयर डू यू गो, इसका जो मोड है, इम्प्रेशन है, ये मैटर्स करता है। तो ये सारी बातें प्रैक्टिकल रूप में शिक्षक सिखाते थे, जिनका फिजिकल प्रेजेंस इसेंशियल होता था। लेकिन अभी जो पर्यावरण है जिसमें हम लॉकडाउन सेशन से गुजर रहे हैं और पैंडेमिक, ये कोरोना का भी कुप्रभाव है जिस कारण से ऑनलाइन शिक्षण व्यवस्था पर प्रतिबंध दिया गया है, और हम लोग इससे लाभान्वित हो रहे हैं, लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं ताकि घर बैठे स्वस्थ रहें और इसका लाभ उठाएं। तो ये पर्यावरण की मांग है तो इसका लाभ उठाना है। लेकिन इस कहानी में कौन कौन से प्रश्न मार्गी के और टॉमी के दिमाग में आते हैं उसको क्रमिक रूप से दर्शाया गया है, हम इसे नोट करेंगे ताकि आने वाली परीक्षा में हम अच्छे प्राप्तांक से पास कर सकें और जीवन लक्ष्य को यथाशीघ्र सुगमता से, सरलता से प्राप्त कर सकें। आइए इसको दोहराते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इज हाउ ओल्ड आर मार्गी एंड टॉमी। आंसर, पहला प्रश्न है कि मार्गी और टॉमी की उम्र क्या है, वो लोग कितने वर्ष के थे। तो आंसर होगा मार्गी वाज 11 एंड टॉमी वाज 13 इयर्स ओल्ड, यानी मार्गी की उम्र 11 वर्ष थी, टॉमी की उम्र 13 वर्ष थी। सेकेंड क्वेश्चन, व्हाट डिड मार्गी राइट इन हर डायरी, मार्गी ने अपने डायरी में क्या लिखा। आंसर, या मार्गी अपने डायरी में क्या लिखी, सी इज द गर्ल, मार्गी अपने डायरी में क्या लिखी। आंसर, टॉमी हैड फाउंड ए बुक, मार्गी रोट इन हर डायरी, टॉमी फाउंड ए रियल बुक, मार्गी अपने डायरी में लिखी
कि टॉमी को एक पुस्तक मिला, वो वास्तव में एक वास्तविक पुस्तक है, वह एक रियल पुस्तक है। क्वेश्चन वन सी, हैड मार्गी एवर सीन ए बुक बिफोर, क्या मार्गी पहले कभी पुस्तक देखी थी? आंसर नो, मार्गी हैड नॉट एवर सीन ए बुक बिफोर, मार्गी इससे पहले कभी पुस्तक नहीं देखी थी। क्वेश्चन डी, व्हाट थिंग्स अबाउट द बुक डिड शी फाइंड स्ट्रेंज, इस पुस्तक में मार्गी को कौन सी बात बहुत अजनबी लगती है, अजूबा जैसी लगती है? आंसर सी फाउंड इट स्ट्रेंज दैट द वर्ड्स एंड लेटर्स इन द बुक स्टूड स्टिल, वो देखती है कि इस पुस्तक में जो लिखे हुए शब्द हैं, वर्ण हैं, ये आगे पीछे नहीं होते हैं, वो यथावत जहां है वहीं रहते हैं। दे वेयर नॉट मूविंग एज इन कंप्यूटर स्क्रीन, जिस तरह से कंप्यूटर के शब्द और लेटर्स, वर्ड्स और लेटर आगे पीछे होते हैं, उस तरह से पुस्तक के लेटर जो पेपर पे लिखे होते हैं वो आगे पीछे नहीं होते। यह बात देखकर मार्गी को बहुत आश्चर्य हुई थी, क्योंकि वो कभी पुस्तक नहीं देखी थी इससे पहले। क्वेश्चन फर्स्ट ई, व्हाट डू यू थिंक ए टेलीबुक इज, टेलीबुक क्या होती है, इसके बारे में आप क्या सोचते हो? आंसर टेलीबुक इज नॉट रिटन ऑन पेपर, टेलीबुक कागजों पे नहीं लिखी जाती है, इट इज स्टोर्ड इन कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, यह कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में स्टोर किया जाता है। क्वेश्चन फर्स्ट एफ, वेयर वाज मार्गीज स्कूल, मार्गी की स्कूल कहाँ थी? डिड सी हैव एनी क्लासमेट, क्या उसके पास कोई सहपाठी थे? आंसर मार्गीज स्कूल वाज इन हर होम, मार्गी की पाठशाला उसके घर में ही थी, ए रूम नेक्स्ट टू द बेडरूम, सैन कक्ष के बगल में ही उसकी पाठशाला थी, वाज हर क्लासरूम, वही उसकी पाठशाला कक्षा कक्ष थी। सी लर्न फ्रॉम ए मैकेनिकल टीचर, वो अपने मैकेनिकल टीचर से सीखी, सी हैड नो क्लासमेट, और उसके पास कोई भी सहपाठी नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट जी, व्हाट सब्जेक्ट्स डिड मार्गी एंड टॉमी लर्न, मार्गी और टॉमी कौन सा विषय सीखे? आंसर मार्गी एंड टॉमी लर्न यूजुअल स्कूल सब्जेक्ट्स लाइक मैथमेटिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस, जीके एटसेट्रा। इन दिस वे वी लर्न अबाउट दिस चैप्टर नेम्ड द फन दे हैड, एंड इन नेक्स्ट क्लास वी विल कंटिन्यू टू आंसर other needed questions. So let this class be finished today, and in next class we will discuss about coming essential questions. Okay, thank you very much, see you in next class.